सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो अपना स्वागत है मेरे आज के नए धमाकेदार वीडियो के अंदर। तो गाइस देख सकते हो, आज हम अपने टैंकर ट्रक और से अपनी जो पुरानी ट्रक है वो ट्रक से हम टैंकर और ट्रक के बीच में टोचन करने वाले। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहना, और वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो गाइज देख सकते हो, हमने ले लिया है अपना पुराना ट्रक और हम अभी आज इसके इन दोनों के बीच में एक शानदार टोचन करने वाले हैं। तो आप देख सकते हो, मैं अभी गाड़ी को रिवर्स लेके टोचन पॉइंट पे लगा देता हूँ। तो देख सकते हो, ये गाड़ी पुराना व्हीकल होने की वजह से इसके ब्रेक थोड़े कम लगते हैं। तो मैंने इसमें टोचन फान लिया है और टोचन को रस्सी को थोड़ा सा मैंने सीधा कर दिया है। तो देख सकते हो, और गाइज मैंने थोड़ा सा टोचन को सीधा करने की कोशिश की, लेकिन वो गाड़ी थोड़ा सा ऐसा उतर जागा है, इसके लिए गाड़ी पीछे आ रही है। तो गाइज करते हैं टोचन को स्टार्ट और मिलते हैं नेक्स्ट टोचन में। तो 1 2 3 स्टार्ट। तो देख सकते हो, मेरे को तो लगता है कि दोनों गाड़ियाँ बराबर है, लेकिन जो मैं ट्रक चला रहा हूँ वो ट्रक थोड़ा सा ताकत में ज़्यादा दिखता है। तो गाइज इसको अभी हम दूसरा राउंड करते हैं। तो देख सकते हो, मैं अभी इसको दूसरे राउंड के लिए तैयार कर लेता हूँ, और फाइनली मैं दूसरा राउंड स्टार्ट भी कर देता हूँ। तो तब भी अपनी इस वाली ट्रक में वो वाली ट्रक को पूरी तरीके से हरा दिया है, और अभी फाइनल तीसरा राउंड होगा। तो देख सकते हो, तीसरे राउंड में भी अपना ट्रक ही जीतता है। तो गाइज अभी हम टोचन को पूरी तरीके से बंद कर देते हैं और हमारी टैंकर वाली ट्रक को भी हटा देते हैं। तो गाइज अभी हमें बोरी लोड करके कई सिटी के अंदर जाना है। तो फिलहाल बोरी के लोडिंग पॉइंट पे बोरी को अभी हम लोड कर लेते हैं। तो देख सकते हो, सीधा बोरी को लोड कर ले आए, और गाइज अपने को जो बोरी दिख रही है वो देख सकते हो इतनी तक की भरी रहती है, ताकि ट्रक में ज़्यादा लोड ना हो। तो देख सकते हो, सीधा अभी हम निकल जाते हैं अपनी मंजिल के लिए। और गाइज हमें इसको रेलवे स्टेशन पे छोड़ने के लिए जाना है। तो हम अपनी मंजिल के लिए सीधे चलते ही जा रहे हैं। और गाइज इन बोरियों को हमें रेलवे स्टेशन पे जब अपनी मालगाड़ी आएगी तब इस बोरियों को गाड़ी लेके जाएगी। तो फाइनली मैं अभी इन बोरियों को यहीं पे अनलोड कर देता हूँ। तो मैं अभी वीडियो नहीं बना सकता। तो गाइज फाइनली गाड़ी खाली हो चुकी है, और जो बाकी सारी अपनी जो बोरियाँ है वो पूरी तरीके से हाइड्रोलिक करने की वजह से पूरी बोरी अपनी पट्टी पे गिर चुकी है। तो गाइज जब ट्रेन आएगी तब वो इधर के लोग काम करने वाले उन बोरियों को हटा देंगे। तो गाइज मिलते हैं अपने को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और बाय बाय।